मेरा नाम है हर्षित पारेक और आज मैं आपको बताने वाला हूँ इस प्लेन के बारे में। इस प्लेन का नाम फोम प्लेन है। इसको फोम प्लेन इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये फोम का बना हुआ है। जब ये आता है तब इसके फिन्स ऐसे ये फिन्स निकले हुए आते हैं। हमें इसको फिट करना है तो हमने इसको ऑलरेडी फिट कर रखा है। ये मेन फिन है और ये टेल फिन है। टेल फिन के लिए 2 जगह है। ये आप देख रहे हैं ये स्ट्रेट है एकदम, तो ये स्ट्रेट जाता है। ये ऐसे थोड़ा टेढ़ा सा है तो ये ऐसे जाके फिर आपके पास वापस आ जाता है घूम के, लूप ले लेता है ये। मैंने इसे अमेज़न से खरीदा है। ये मेरे पापा ने प्लेन खरीदे हैं। ये 2 प्लेन मैंने खरीदे हैं, ये वाला एक और ये वाला एक पर्पल वाला। आपको भी खरीदना है तो मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा कि मैंने कहाँ से खरीदा है और कैसे खरीदा है। अब मैं आपको उड़ा के दिखाता हूँ दोनों जगह से।